सीताराम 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 नाम जप करो, हनुमान जी की महाराज की आराधना, क्योंकि राम रसायन तुम्हारे पास है। भगवान श्री राम जी का प्रेम रस हनुमान जी के पास है, वो जिसको चाहे दे सकते हैं। इसलिए हनुमान जी की आराधना करो और सीताराम नाम का जप करो और रामचरितमानस का गायन करो। रामचरितमानस नहीं इतना पढ़ो कि नशा हो जाए, भगवान का चरित्र गायन और सुनने का नशा हो जाए। जब खाली बैठे हैं तो बस शुरू करते भगवान के चरित्र